أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلی العظیم. उर्दू तर्जमा। हमने तुमको कौसर अता फरमाई है तो अपने परवरदिगार के लिए नमाज पढ़ा करो और कुर्बानी दिया करो। कुछ शक नहीं कि तुम्हारा दुश्मन ही बे औलाद रहेगा। إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلی العظیم. उर्दू तर्जमा। हमने तुमको कौसर अता फरमाई है तो अपने परवरदिगार के लिए नमाज पढ़ा करो और कुर्बानी दिया करो। कुछ शक नहीं कि तुम्हारा दुश्मन ही बे औलाद रहेगा। إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلی العظیم. उर्दू तर्जमा। हमने तुमको कौसर अता फरमाई है तो अपने परवरदिगार के लिए नमाज पढ़ा करो और कुर्बानी दिया करो। कुछ शक नहीं कि तुम्हारा दुश्मन ही बे औलाद रहेगा। إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلی العظیم. उर्दू तर्जमा। हमने तुमको कौसर अता फरमाई है तो अपने परवरदिगार के लिए नमाज पढ़ा करो और कुर्बानी दिया करो। कुछ शक नहीं कि तुम्हारा दुश्मन ही बे औलाद रहेगा। إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلی العظیم. उर्दू तर्जमा।
हमने तुमको कौसर अता फरमाई है, तो अपने परवरदिगार के लिए नमाज पढ़ा करो और कुर्बानी दिया करो। कुछ शक नहीं कि तुम्हारा दुश्मन ही बे औलाद रहेगा। إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. उर्दू तर्जमा। हमने तुमको कौसर अता फरमाई है, तो अपने परवरदिगार के लिए नमाज पढ़ा करो और कुर्बानी दिया करो। कुछ शक नहीं कि तुम्हारा दुश्मन ही बे औलाद रहेगा। إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. उर्दू तर्जमा। हमने तुमको कौसर अता फरमाई है, तो अपने परवरदिगार के लिए नमाज पढ़ा करो और कुर्बानी दिया करो। कुछ शक नहीं कि तुम्हारा दुश्मन ही बे औलाद रहेगा। إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. उर्दू तर्जमा। हमने तुमको कौसर अता फरमाई है, तो अपने परवरदिगार के लिए नमाज पढ़ा करो और कुर्बानी दिया करो। कुछ शक नहीं कि तुम्हारा दुश्मन ही बे औलाद रहेगा। إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. उर्दू तर्जमा। हमने तुमको कौसर अता फरमाई है, तो अपने परवरदिगार के लिए नमाज पढ़ा करो और कुर्बानी दिया करो। कुछ शक नहीं कि तुम्हारा दुश्मन ही बे औलाद रहेगा।